हे गाइस, बहुत से भाई लोगों की यार कमेंट आ रही थी एक गेमिंग पीसी बिल्ड करो 20,000 के अंदर रहते हुए। तो फाइनली गाइस आज हम एक गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं 20,000 के अंदर रहते हुए। तो गाइस आपका भी बजट है 20,000 तक का और आप चाहते हो एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना 20,000 के अंदर रहते हुए, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो इस वीडियो में मैं आपको जितने भी पीसी कंपोनेंट्स बताऊंगा वो काफ़ी ज़्यादा रिसर्च के बाद मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसी हवा में मैं आपको कुछ नहीं बताने वाला। तो गाइस ये जो पीसी बिल्ड है ये कंप्लीटली फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड होने वाला है। आप इसमें फ्यूचर में कुछ भी चेंजेस कर सकते हो। तो गाइस हम इस पीसी बिल्ड के अंदर अभी कोई भी ग्राफिक कार्ड यूज नहीं करने वाले। अगर हम इसके अंदर कोई ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं तब ये फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड नहीं रह जाता है। तब आप इसके अंदर कुछ भी यार चेंजेस नहीं कर सकते हो। अगर आपको विद ग्राफिक कार्ड पीसी बिल्ड चाहिए वो भी 20,000 के अंदर रहते हुए, तो उसके ऊपर मैंने यार पहले से वीडियो बना रखी है। उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर देख सकते हो। उस पीसी बिल्ड के साथ हमने एक ग्राफिक कार्ड भी यूज करा है। तो गाइस वीडियो के एंड तक जरूर देख के जाना, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको इस पीसी बिल्ड की परफॉर्मेंस के बारे में बताने वाला हूँ। मतलब कि आपको एक गेमिंग में कैसी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करने वाला है। और एक और बात और बताने वाला हूँ इसी पीसी बिल्ड से रिलेटेड, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देख के जाना। तो मेरा नाम है लवली और आप देख रहे हो स्क्रैच टेक। स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। हमारे इस यूट्यूब चैनल पे ऐसी पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में बात करी जाती है। अगर आपका भी इंटरेस्ट है ऐसी पीसी टच कंटेंट में, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एक वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, तो मेक श्योर कि आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इस वीडियो के लाइव गेम के बारे में बता देता हूँ। बस इस वीडियो पर आपको 25 लाइक करा देने हैं, बस मैं आपसे इतना ही चाहता हूँ। और चैनल तो यार आप सब्सक्राइब कर ही लोगे। तो बढ़ते हैं अपने वीडियो के तरफ। तो गैस आप इस पीसी बिल्ड को जब भी यार बिल्ड कराओगे तो आपको ट्राई करना है आप इसे ऑफलाइन मार्केट से बिल्ड कराओ, तब आपकी जो पीसी बिल्ड है ये 20,000 से कम में भी बन सकता है। तो बढ़ते अपने फर्स्ट कंपोनेंट की तरफ, जो कि है प्रोसेसर, जो कि हमने चूज करा है AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 3 3200G। तो जो प्रोसेसर है काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। एनी प्रोसेसर आपको बजट गेमर्स के पास यार देखने को मिल जाता है, क्योंकि इस प्रोसेसर के साथ आपको जो स्पेसिफिकेशंस मिलती हैं वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती हैं। अब बात करते रहे इसकी स्पेसिफिकेशंस की, तो इस प्रोसेसर के साथ आपको 4 कोर और 4 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपको ईजिली गेमिंग करा देंगे। साथ में आप यार लाइव स्ट्रीम भी कर सकते हो। अब बात करते हैं इसकी बूस्ट फ्रिक्वेंसी की, तो इस प्रोसेसर के साथ आपको 4 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट फ्रिक्वेंसी देखने को मिल जाती है। तो आपको इस प्रोसेसर के साथ इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी देखने को मिलते हैं, जो कि आपको काफ़ी अच्छी गेमिंग करा के देने वाले हैं। अब यार बात करते हैं इसके ग्राफिक्स की, तो इसके साथ आपको वेगा 8 के ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपको काफ़ी अच्छी गेमिंग करा के देने वाले हैं। वो वीडियो के एंड में बात करेंगे कि आपको पीसी बिल्ड गेमिंग में कैसी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करने वाला है। अगर आपको जानना है इस पीसी बिल्ड की गेमिंग के परफॉर्मेंस की, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अब यार बात करते हैं इसके प्राइस की, अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदते हो तो इसका प्राइस जो बैठता है वो 8 से 8.5 तक का ये ऊपर नीचे होता रहता है, तो आपको ईजिली इतने तक मिल जाएगा। तो बढ़ते अपने सेकंड कंपोनेंट की तरफ, जो कि है मदरबोर्ड, जो कि हमने चूज करा है MSI की तरफ से आने वाला A320M प्रो मैक्स मदरबोर्ड। तो ये जो मदरबोर्ड है काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है एंड काफ़ी बजट में मदरबोर्ड आता है। अब यार बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस की, तो इस मदरबोर्ड के साथ आप लास्ट 64 GB रैम लगा सकते हो, वो भी DDR4 की। इस मदरबोर्ड के साथ आपको M.2 SSD का भी स्लॉट देखने को मिल जाता है। ऐसे बहुत कम मदरबोर्ड हैं जो कि आपको इतने कम प्राइस पॉइंट पे रहते हुए एक M.2 SSD का स्लॉट प्रोवाइड करे, बट MSI आपको M.2 SSD का भी स्लॉट प्रोवाइड करती है। अब आपको अपने PC के साथ काफ़ी अच्छी स्पीड देखने को मिलने वाली है। अब यार बात करते हैं इसके डिस्प्ले पोर्ट की, तो इस मदरबोर्ड के साथ आपको एक HDMI पोर्ट भी देखने को मिल जाता है और एक DVI पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो आपको इस मदरबोर्ड के साथ 4 USB 3.2 के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं और 2 USB 2.0 के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। इस मदरबोर्ड के साथ आपको 4 SATA पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। आप इसके अंदर 4 हार्ड डिस्क या SSD लगा सकते हो। अब यार बात करते हैं इसके प्राइस की, अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदते हो तो इसका जो प्राइस है वो आपको 3,310 रुपये तक का देखने को मिल जाता है। तो बढ़ते अपने थर्ड कंपोनेंट की तरफ, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, जो कि है रैम, जो कि हमने चूज़ करी है कोर्सेर की तरफ से आने वाली Vengeance LPX 8 GB रैम। तो हमने इस पीसी बिल्ड के अंदर अभी 8 GB की रैम यूज़ करी है। आप चाहते फ्यूचर में इसके अंदर और भी रैम लगा सकते हो। तो ये जो रैम है ये DDR4 की तरफ से आती है। अब बात करते हैं इसकी फ्रीक्वेंसी की, तो इस रैम के साथ आपको जो फ्रीक्वेंसी मिलती है वो 32 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी इसके साथ देखने को मिलती है। तो इस रैम के साथ आपको जो फ्रीक्वेंसी मिलती है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है।
इस रैम के साथ आपको हीट सिंक भी देखने को मिल जाती है। जो इसकी हीट सिंक है वो एल्यूमिनियम से बनी हुई है, तो आपकी जो रैम है वो काफ़ी अच्छी तरीके से हीट को रिमूव कर सकती है। अब यार बात करते हैं इसके प्राइस की। अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदते हो तो इसका जो प्राइस है वो आपको बैठता है 3860 रुपये, आपको ये ऑनलाइन देखने को मिल जाती है। तो बढ़ते अपने फोर्थ कंपोनेंट की तरफ। तो ये जो कंपोनेंट है ये भी यार काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, जो कि है SSD। तो हमने इस पीसी बिल्ड के अंदर अब यार कोई भी हार्ड डिस्क को यूज़ नहीं करा है। आप जो फ्यूचर में इसके अंदर हार्ड डिस्क लगा सकते हो। तो आप सभी को पता होगा जो आपकी हार्ड डिस्क होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्लो होती है, तो इस वजह से मैंने इसके अंदर हार्ड डिस्क को यूज़ नहीं करा है। तो आपकी जो SSDs होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होती है, तो इस वजह से मैंने इसके अंदर एक SSD यूज़ करी है। तो मैं आपको बता देता हूँ हमने इसके अंदर कौन सी SSD यूज़ करी है। वेस्टर्न डिजिटल WD ग्रीन 240 GB की हमने इसके अंदर SSD यूज़ करी है। तो ये जो SSD है काफ़ी अच्छी SSD है, वो जो आपको स्पीड प्रोवाइड करती है वो भी आपको काफ़ी अच्छी प्रोवाइड करती है। अब यार बात करते हैं इसकी रीड स्पीड की, तो आप इसके साथ आपको जो रीड स्पीड मिलती है वो 545 Mbps की स्पीड आपको देखने को मिलती है। देखा जाए तो काफ़ी अच्छी स्पीड आपको देखने को मिल जाती है। तो अब बात करते हैं इसके प्राइस की। अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदते हो तो इसका जो प्राइस है वो आपको पड़ जाता है 3120 रुपये तक की आपको ऑनलाइन देखने को मिल जाती है। तो बढ़ते अपने फिफ्थ कंपोनेंट की तरफ, जो कि है पावर सप्लाई, जो कि हमने चूज करी है एनटेक की तरफ से आने वाली एटम V550 550 वाट की पावर सप्लाई हमने इसके अंदर ही यूज़ करी है। तो ये जो पावर सप्लाई है ये नॉन मॉड्यूलर गेमिंग पावर सप्लाई है। तो ये जो पावर सप्लाई है ये काफ़ी ज़्यादा बजट में आती है। अब यार बात करते हैं इसके प्राइस की। अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदते हो तो इसका जो प्राइस है वो 2200 रुपये आपको देखने को मिल जाता है। तो बढ़ते अपने लास्ट कंपोनेंट की तरफ, जो कि है कैबिनेट, जो कि हमने चूज करी है जेप्टोनिक्स की तरफ से आने वाली जेप क्रूनस प्रीमियम कैबिनेट। तो ये जो कैबिनेट है ये प्रीमियम क्वालिटी की आपको देखने को मिल जाती है। तो ये जो कैबिनेट है ये गेमिंग कैबिनेट है। तो गाइस अब बात करते हैं इसके फीचर की। तो इस कैबिनेट के फ्रंट में आपको 3 RGB फैन देखने को मिल जाते हैं, उनके अंदर आपको रेनबो इफेक्ट देखने को मिल जाता है। तो गाइस इस कैबिनेट के फ्रंट में आपको फिनिश टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाता है और साइड में भी आपको टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाता है। तो गाइस इस कैबिनेट की जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, इवन क्वालिटी आपको इसके साथ देखने को मिल जाती है। गाइस अब बात करते हैं इसके एयर फ्लो की। तो इस कैबिनेट के साथ आपको काफ़ी अच्छा एयर फ्लो देखने को मिल जाता है। ये कैबिनेट आपकी काफ़ी अच्छे तरीके से हीट को रिमूव कर देगा। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे कैबिनेट है एंड काफ़ी बजट में कैबिनेट आता है। इस कैबिनेट के साथ आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, एक वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है। तो गाइस अब बात करते हैं इसके प्राइस की। अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदते हो तो इसका जो प्राइस है वो आपको बैठता है 2340 रुपये। तो देखा जाए तो ज़्यादा महंगा नहीं है। तो गाइस अब जो आपका ये पीसी बिल्ड है ये हो चुका है कंप्लीट। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चंस पूछने हैं या आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। अगर आपको इंस्टेंट रिप्लाई चाहिए तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस अब बात करते हैं 2 इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में, पहला गेमिंग और दूसरा मैं आपका वीडियो में बता दूंगा। तो बात करते हैं कि आपको गेमिंग में कैसी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करने वाला है। तो आप सभी को पता होगा जो आपका प्रोसेसर है उस प्रोसेसर के साथ आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपको वेगा 8 के ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं। तो ये वेगा 8 के ग्राफिक है ये आपको 1080p में गेमिंग इजीली यार करा सकते हैं। अगर आप GTA 5 खेलते हो तब आपको 60 FPS से करा के देने वाले हैं 1080p में। अगर आप वैलोरेंट खेलते हो तब आपको 1080p में 60 FPS करा के देने वाले हैं। PUBG मोबाइल खेलते हो या फ्री फायर खेलते हो तब भी आपको 60 FPS देने वाले हैं। अगर आप ज़्यादा हाई एंड गेम्स को प्ले करते हो तब आपको बेटर एक्सपीरियंस चाहिए गेमिंग के लिए, तब आपको अपने गेम्स को 720p में प्ले करना है। 50 to 60 FPS देखने को मिलने वाले हैं। तो आपको गेमिंग में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करने वाला है, क्योंकि जो AMD के वेगा 8 के ग्राफिक्स हैं वो आपको काफ़ी अच्छी तरीके से यार गेमिंग करा के देने वाले हैं। तो बस अब बात करते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, जो कि है कंपोनेंट्स। तो आप सभी को पता होगा जैसे आपने यार वीडियो स्टार्ट करी थी तो मैंने शुरू में ही बोल दिया था, तो ये जो पीसी बिल्ड है ये कम्प्लीटली फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड होने वाला है। तो ये जो इस पीसी बिल्ड के अंदर हमने जो जितने भी कंपोनेंट्स यूज़ करे हैं, तो इन कंपोनेंट्स को आप अगर आप फ्यूचर में कोई नया पीसी बनाने वाले हो तो उस पीसी बिल्ड के अंदर भी कुछ कंपोनेंट्स का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि कैबिनेट यूज़ कर सकते हो, रैम यूज़ कर सकते हो, SSD यूज़ कर सकते हो। अपने दूसरे वाले पीसी बिल्ड में अगर आप फ्यूचर में कभी करोगे तो काफ़ी सारी चीज़ें आप अपने दूसरे पीसी बिल्ड में यूज़ कर सकते हो। तो बस इस पीसी बिल्ड से रिलेटेड 2 इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आपको बता दी हैं। तो बस आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल लगी है या आपकी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि एक वीडियो को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। तो बस आपका भी इंटरेस्ट है ऐसी पीसी अटैच कंटेंट में तो आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हम अपने इस YouTube चैनल पे
अनबॉक्सिंग, रिव्यू, बेंचमार्क, गेमिंग और पीसी टेक कंटेंट के बारे में बात करते रहते हैं। अगर आपका भी इंटरेस्ट है इन्हीं सब चीज़ों में तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।